ताजा वो यादें कि कैसे करा मैंने शुरू था तब कोई नहीं था मेरे साथ में रोने को, आईने में बैठा गुरु था बस। कहते थे लोग तेरे बस की नहीं था, मेरा दिल भी नादान था, मानता सच पर कुछ नहीं ऐसा जो तू नहीं कर सकती। अब कहता है आईना, कहते हैं बड़ी सब। बातचीत इंडस्ट्री के लोगों से, पूरी पिक्चर बची है अभी प्रोमो देख। मेरे किस्से सुनोगे तो रो दोगे, लश्करी कुर्सी बच्चों दीनी दोनों से भली बात नहीं का मैं रोका था बहुतों ने। परिवार मुझे तुम क्या ही रोकोगे, मिस्टर बना देंगे नोटों के अगर मेहनत को पैसों से तोलोगे। संगीत को सब किया समर्पित, लिखे दिल से गाने मेरी अमर गीत।